हेलो गाइस, मैं हूँ ओभी और ओभी चैनल में सब लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। तो आज मैं पोको की तरफ से पोको C3 जो मॉडल है उसका ही मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो को अच्छे से देखना, नहीं तो आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप लोग सब देख पा रहा है, ये है मेरे पास पोको C3 का मोबाइल। ठीक है दोस्तों, तो इसका ही मैं अनबॉक्सिंग आज करूंगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे पोको लिखा हुआ है, नीचे जो C3 इसका मॉडल नंबर है, और यहाँ पे देख लीजिए नंबर 1 क्वालिटी स्मार्टफोन ब्रांड है। ठीक है, जो इंडिया का आता है। ठीक है दोस्तों, और पीछे की तरफ चलते हैं, पीछे की तरफ क्या क्या है एक बार देख लेते हैं। ऊपर की तरफ देख लीजिए, इसका जो प्रोसेसर है वो मीडियाटेक हीलियो G35 का है, ऑक्टा कोर 2.3 गीगाहर्ट्ज के साथ आता है। और इसका जो कैमरा सेटअप है वो ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है, और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा आता है। ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए इसका जो बैटरी है, बैटरी बैकअप बहुत ही अच्छा है, 5000 mAh बैटरी है इसमें। और इसका जो एच डिस्प्ले है 6.5C HD+ डिस्प्ले है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए बिना देर किए बॉक्स को जल्दी से कर लेते हैं ओपन। और इसका जो वेरिएंट है मेरे पास 332 GB वाला है। ठीक है, तो चलिए वो दोस्तों बॉक्स को कर लेते हैं जल्दी से ओपन। तो दोस्तों बॉक्स को मैं करने जा रहा हूँ ओपन। तो पहले आप लोगों को बता देता हूँ, इस बॉक्स को मैंने पहले एक बार ओपन किया था, तो इसका जो प्लास्टिक था वो मैंने हटा दिया क्योंकि इसका सेटअप करना था। ठीक है दोस्तों, तो देख लीजिए मोबाइल का लुक एक बार, और इसके नीचे क्या क्या चीज़ है मैं एक बार आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो मोबाइल को रखता हूँ साइड में, और इसके नीचे क्या क्या दिया हुआ है पोको की तरफ से वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए सिम इंजेक्टर टूल है, देख पा रहे हैं आप लोग। और इसके साथ जो देना चाहिए था एक केस कवर, वो नहीं दिया है पोको की तरफ से। ठीक है, इस बेसिक से कुछ पेपर है इसमें और कुछ नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसको रखते हैं साइड में, और इसके अंदर चल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे देख लीजिए 5000 mAh बैटरी के लिए इसे चार्जर दिया हुआ है पोको की तरफ से। ये बहुत ही कम है, ये एक बुरी चीज़ लगा मुझे। इसका जो वाट है 10 वाट का है। ठीक है, 5 वोल्ट के साथ। ठीक है दोस्तों, और इसके साथ कोई भी सी टाइप पोर्ट जैक नहीं मिलता, इसके साथ सिर्फ मिलता है USB केबल जो पुराना वाला था। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों इसको रखते हैं सब साइड में, और मोबाइल को देख लेते हैं मोबाइल के अंदर क्या क्या चीज़ है, और ओवरऑल लुक देख लेते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों देख लीजिए पीछे की तरफ जो ट्रिपल कैमरा सेटअप है, इसमें एक जो है 13 मेगापिक्सल का रियल कैमरा है, और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो, और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है, और यहाँ पे एक प्यारा सा फ्लैश नीचे की तरफ देख लीजिए पोको का लोगो है। ठीक है, और इसके पीछे की तरफ अगर बात करें तो पीछे की तरफ देख लीजिए यहाँ पे USB केबल है, ये USB पोर्ट है, इसमें स्पीकर है, और यहाँ पे देख लीजिए सेकेंडरी माइक। ठीक है दोस्तों, और इस साइड में अगर बात करें तो यहाँ पे देख लीजिए पावर ऑन ऑफ बटन, और ये यहाँ पे वॉल्यूम अप डाउन बटन। ठीक है दोस्तों, और ऊपर की तरफ देख लीजिए प्यारा सा हेडफोन जैक। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे एक जो और एक माइक लगा हुआ है। ठीक है दोस्तों, और इस साइड में आप लोग देख लीजिए सिम इंजेक्टर टूल है, यहाँ से आप ओपन करके सिम इसमें लगा सकते हो। इसमें एक बहुत अच्छी सी बात है, डेडिकेटेड स्लॉट है ये, इसमें आप 2 सिम और एक SD कार्ड डाल सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो देख लीजिए फोन तो हो गया है ऑन। तो चलिए दोस्तों रिंगटोन में चलते हैं, इसका साउंड क्वालिटी कैसा है आप लोगों को दिखा देता हूँ। ठीक है, आप लोग अच्छे से सुनना। ठीक है, तो ये जो साउंड है EMI का खुद का है। ठीक है दोस्तों, और अगर कुछ है तो देख लीजिए। इस बजट में साउंड क्वालिटी जो है बहुत बढ़िया है, ज़्यादा लाउड नहीं है मगर अच्छे से साउंड आ रहा है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसमें जो जो चीज़ आप लोग को दिखाना था मैंने वो दिखा दिया। और इसका जो वेरिएंट आता है उसके बारे में अगर बात करूँ तो इसका जो कलर वेरिएंट है वो तीनों कलर में आता है। मेरे पास जो है ब्लू है, और एक ब्लैक है, और एक ग्रीन है। ठीक है दोस्तों, अगर स्टोरेज कैपेसिटी की बात करें तो 332 GB एक है, और 664 GB एक है। ठीक है दोस्तों, और 332 GB है जो मेरे पास है। इसका बजट है 7500, और अभी इसका बजट हो गया है 8000। ठीक है, और 464 जो है उसका बजट था 8500, और जिसका बजट अब हो गया है 9000। ठीक है दोस्तों, तो जो जो चीज़ था इसमें मैंने सब कुछ बता दिया। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो इतना तक था। वीडियो को अगर पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, साइड में जो बेल आइकन है उसको भी दबा लेना। इससे क्या होगा, जब भी नया वीडियो डालूंगा आप लोगों के पास नोटिफिकेशन जल्दी से आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय गाइस।